हे गाइस, हाँ जी हाँ गाइस, तो आज मैं फिर एक अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करने के लिए लेकर आया हूँ। जी हाँ गाइस, इसके अंदर है एक RGB लाइट। जी हाँ गाइस, रेड ग्रीन ब्लू। और गाइस मैं अपने वीडियो का क्वालिटी इंप्रूव करने के लिए इसको मैं परचेस किया हूँ एटलीस्ट 500 रुपीज़ में। तो गाइस आज मैं इसका अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करने वाला हूँ और आपको मैं बताने वाला हूँ कि आप अगर होम में लगाना चाहते हैं या आपके पास स्टूडियो या स्टूडियो बनवाना चाहते हैं तो उसके अंदर आप एक मतलब अच्छे लेवल का आप लाइट को अपने ब्राइटनेस को चेंज करने के लिए, वीडियो क्वालिटी को इंप्रूव करने के लिए लगा सकते हैं, जो मैं लगाने वाला हूं। और आपको शायद नेक्स्ट वीडियोस में शायद इसका जो है आपको RGB लाइट का वीडियो इंप्रूव जरूर दिखे। तो गाइस चलिए इसकी अनबॉक्सिंग रिव्यू करते हैं, आपको बताते हैं कि आखिर क्या इसकी असलियत है, क्या क्वालिटी है। तो चलिए आप देख रहे हैं टेक्निकल किंग मैं अखलाक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइस चलिए हम फटाफट से LED लाइट की अनबॉक्सिंग रिव्यू कर लें। वैसे इस पे ब्रांड की नेम दी गई है स्लेंट न्यू एज लाइटनिंग ब्राइट फ्लड लाइट LED। इसके अंदर जो 50 वाट का है वैसे मेड इन इंडिया बनी हुई है। और गाइस इसके अंदर जो 9000 LM ब्राइटनेस है, लॉन्ग लाइफ 40,000 आवर्स दी गई है, एंटी ग्लेयर डिफ्यूज़र है, नो UV एंड IR रेडिएशंस है। तो ये सब इसके अंदर जो दी गई है प्रोज और बहुत सारी चीज़ जो इसके अंदर खासियत है। तो चलिए हम अनबॉक्सिंग रिव्यू कर ले। आप वीडियो को लाइक कर दीजिए जल्दी जल्दी। और इसके अंदर आपको एक रिमोट कंट्रोल भी मिलता है जिससे आप अपने लाइट को कंट्रोल कर पाएंगे बहुत ही दूर तक से। तो गाइस देखिए ये रहा रिमोट कंट्रोल। इसके अंदर आपको हर तरह की इसके अंदर दी गई है, जो आप जितना भी LED लाइट इसके अंदर 50 LED लाइट दी गई है उसको आप एक ही रिमोट से डुअल LED लाइट को मतलब 50-50 अलग अलग को कनेक्ट कर पाएंगे और आराम से कंट्रोल भी कर पाएंगे। और गाइस देख सकते हैं ये 50 LED लाइट है जिसके अंदर आपको अलग अलग तरह के लाइट मिल जाती है जो अलग अलग कलर में अवेलेबल है। आपको इसके अंदर टोटल 16 कलर्स मिल जाते हैं जो डिफरेंट कलर में, रेड ग्रीन ब्लू, और इसके अंदर आपको कॉम्बिनेशन अलग तरह के मिल जाएंगे। और आप ये रिमोट कंट्रोल से अलग अलग ब्राइटनेस पे अलग अलग कलर पे आप आराम से यूज कर पाएंगे। आप जैसे कंट्रोल करना चाहते हो वैसे इसको कंट्रोल कर पाएंगे। आपको इसके अंदर 2 वायर दी गई है जो रेड और ग्रीन में, जो आप आराम से यूज कर पाइएगा। और इसके अंदर जो IP65 का वाटरप्रूफ मिल जाता है जिससे कि आप अगर बारिश में लगाए उसमें भी आप इसको बहुत ही देर तक आप आराम से इजीली यूज कर पाएंगे। इसमें आपको कोई तरह की दिक्कत नहीं होने वाली है। और इसके अंदर जो आपको 50 वाट का मिलता है जो एक नॉर्मल सा आपको लेता है लाइट और आराम से आपको दे देता है, एक अच्छा सा लाइट प्रोवाइड कर पाता है। देख सकते हैं ये दूसरा हुआ मेरा LED लाइट जिसके अंदर 50 और लाइट है और इसके अंदर आपको एक रिमोट कंट्रोल भी मिल जाता है जिसके अंदर आप आराम से कंट्रोल कर पाएंगे। एक ही रिमोट से दोनों कंट्रोल कर पाएंगे लेकिन आप अलग अलग दिया गया ताकि आराम से यूज कर पाए। इसके अंदर आपको पीछे एक स्टील का स्टेनलेस मिल जाता है जो आप स्टैंड की तरह काम में ले सकते हैं, कहीं पे रखने में चाहे कहीं पे आराम से लगाने में। तो बहुत अच्छी लाइट है। आपको इसका प्राइस पड़ जाएगा लगभग 400 रुपीज़ एटलीस्ट, और आप आराम से भी अमेजोन से परचेस कर सकते हैं। तो चलिए आपको लगा के दिखा। देख सकते हैं गाइज हमने इसको कनेक्ट कर दिया है वायर से और इसके अंदर लाइट दिया। देख सकते हैं ये आपको दिख रहा होगा लाइट, और ये बहुत ही ज़्यादा लाइट ब्राइटनेस देती है जो आप रिमोट से कंट्रोल कर पाएंगे। देख सकते हैं हमने रिमोट से कंट्रोल कर रहा हूँ, बहुत ही अच्छी लग रही है और हर तरह से कंट्रोल कर पाएंगे। एक रिमोट से दोनों को आप एक बार में कंट्रोल कर पाएंगे, देख सकते हैं गाइज। और इसके अंदर जो है आपको लाइट जो है आप इसके अंदर एक ही तरह का बल्ब अलग अलग तरह का लगाया गया हर लाइन में, और आराम से जैसा कि आप रिमोट कंट्रोल से बिल्कुल आसानी से इजीली यूज कर पाइए। देख सकते हैं आराम से आप जैसे ही टैप कीजिएगा और बिल्कुल आपके सामने होना चाहिए लाइट, तभी आपका ये रिमोट कंट्रोल काम करेगा। क्योंकि हमने चेक किया जब तक सामने रहेगा और लगभग 1 मीटर 2 मीटर 3 मीटर तक वर्क करता है और वो भी सामने होना चाहिए तभी रिमोट कंट्रोल काम करता है। देख सकते हैं गाइज। और ये RGB लाइट के अंदर बहुत सारी दी गई है जो इसके अंदर टेम्परेचर को भी आप आराम से इस्तेमाल कर पाएंगे। और ये एक अच्छी कंपनी मुझे लगा। तो आप अगर परचेस करना चाहते हैं तो इस डिस्क्रिप्शन में लिंक आप जाकर एक बार जरूर चेकआउट कीजिएगा, मुझे बहुत अच्छा लगा था। और इसका रेटिंग भी आपको अमेजोन पे बहुत अच्छे से दिखाई पड़ेगी जो आदमी बहुत सारे परचेस किए। वैसे देख सकते हैं मेरा ये रूम जो है, देख सकते हैं पूरा लाइट पूरा ब्राइटनेस हो चुका है और अलग अलग तरह में जो आपको एक अलग लुक देगा। आप अगर किसी भी तरह मतलब डांसिंग में भी इसको आराम से यूज़ कर पाएंगे, किसी पार्टी में भी यूज़ कर पाइएगा। आपको पूरा फुल लाइट मतलब पूरा देने वाला, फुल रूम देने वाला आपको पूरे अच्छे तरह से, देख सकते हैं गाइज। और एक ही लाइट में पूरा हो जाता है। आप अगर डबल जलाते हैं तो इसके अंदर आपको और ज़्यादा खूबसूरती और अच्छी मिलेगी, जो देख सकते हैं गाइज आपको दिख रहा है। तो आप देखिए पूरा मज़ा लीजिए। और आपको पता है कि ये बहुत अच्छी लाइट है और शायद देख सकते हैं एक ही रिमोट कंट्रोल से आप दोनों को कंट्रोल कर पाइएगा बिल्कुल आसान। देख सकते हैं मेरे हैंड में दोनों रिमोट है, आप जैसा इस्तेमाल करना चाहें आप इसको ऐसे इस्तेमाल कर सकते हैं, अलग अलग 16 अलग अलग कलर में।
जैसा कि आप लोगों को आरजीबी लाइट की पूरी अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू और आपको मैं इसको जला के भी दिखाया कि आखिर इसकी रोशनी कैसा है। तो गाइज मैं आपको बता दूं, आपको जो ये 2 पीस लाइट मिलती है लगभग 450 रुपीज़ में, और इसका प्राइस इंक्रीज और डिक्रीज होता रहता है। तो ये एक अच्छी लाइट है और मैं इसको अच्छा देख के परचेस किया। इसका आप अगर रेटिंग देखेंगे अमेजोन पे, वो भी एक अच्छी क्वालिटी में। वैसे ये लाइट फ्लिपकार्ट पे शायद अवेलेबल नहीं है, मैं इसको सेल में परचेस किया था। इसके साथ आपको रिमोट कंट्रोल मिल जाता है जो मतलब 100% वर्क करता है, और जो ये मुझे अच्छा लगा, रिमोट कंट्रोल से आप बहुत दूर दूर से भी इसको कंट्रोल कर पाएंगे। तो गाइज ये जो है आरजीबी लाइट ये वाटर प्रूफ है, और आप इसको वाटर प्रूफ की तरह भी आप यूज़ कर पाएंगे, मतलब बारिश वगैरह उसमें भी आप इसको यूज कर पाएंगे। और आप इसको वाइट सभी कलर इसमें दी गई, जो आरजीबी रेड ग्रीन ब्लू सभी कलर में यूज़ कर पाएंगे, और दो लाइट मिल जाते हैं जो 450 रुपीज़ में। तो एक अच्छी चीज़ है और मुझे अच्छा लगा। शायद आपको अगली नेक्स्ट वीडियोज़ में आपको वीडियो क्वालिटी में इंप्रूव दिखे। मैं इसको अच्छे से सेटअप करने वाला हूँ और मैं आपको अगले वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो गाइज बस फिलहाल वीडियो इतना ही है। आप अगर इसको परचेस करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाके एक बार चेकआउट कर सकते हैं अमेजोन पे जाके। और बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। बस वीडियो अगर आपको पसंद है प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और मेरे चैनल पे नए हैं जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ऑल कीजिएगा। अगर आपको कुछ भी सुझाव हो, किसी वीडियो का टॉपिक सर्च करना, वो भी कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियोज में। टेक केयर, बाय।